أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں آپ لوگوں کے سامنے جو ہے ایک سویٹ کا ڈیزائن جو ہے ڈرا کرنا سکھاؤں گا میں آپ لوگوں کو. جیسا کہ آپ لوگوں کو سکرین پہ دکھایا جا رہا ہے، یہ جو ہے ایک سویٹس کا باکس ہے. تو ہم لوگ جو ہے آج کی اس ویڈیو میں بالکل ایسا ہی جو ہے باکس ڈرا کرنے کا طریقہ سیکھیں گے کورل ڈرا پر. تو چلیے ناظرین سٹارٹ کرتے ہیں، لیکن یہاں جو ہے میں اپنی ویڈیو کو سٹارٹ کرنے سے پہلے میں آپ لوگوں کو اپنا مختصر سا تعارف کروا دوں. ناظرین میرا نام محمد انس ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں اس ٹائم ہمارا یوٹیوب چینل انس کمپیوٹر اینڈ گرافکس. اگر آپ لوگوں نے ابھی تک میرے یوٹیوب چینل انس کمپیوٹر اینڈ گرافکس کو یوٹیوب کے اوپر سبسکرائب نہیں کیا، تو اسی ویڈیو کے نیچے ریڈ کلر کے سبسکرائب کے بٹن پر کلک کر کے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، اور سبسکرائب کرنے کے فوراً بعد بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر لیجئے گا، کیونکہ بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کرنے کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ آپ لوگوں تک ہماری ہر نیو آنے والی ویڈیو کی لیٹسٹ اپ ڈیٹ نوٹیفیکیشن کے تھرو ملتے رہیں. تو چلیے ناظرین، یا مزید آپ لوگوں کا ٹائم ویسٹ کیے بغیر ہم لوگ جو ہے ویڈیو کو اسٹارٹ کرتے ہیں، جس میں ہم لوگوں نے جو ہے ایک سویٹس کا جو ہے ہم لوگوں نے باکس ڈرا کرنے کا طریقہ سیکھنا ہے. تو سمپلی آپ لوگوں نے کرنا کیا ہے، سب سے پہلے اپنا کورل ڈرا اوپن کر لینا ہے. جیسا کہ میں یہاں پر میں نے اپنا کورل ڈرا اوپن کر لیا. یہاں پر جو ہے میں کورل ڈرا کا 9 ورژن یوز کر رہا ہوں. آپ لوگ جو ہے کورل ڈرا کا کوئی بھی ورژن یوز کر لیجئے، سب میں جو ہے میکنگ کا پروسیس بالکل سیم ہے. تو چلیے ناظرین سٹارٹ کرتے ہیں. یہاں پر جو ہے میرے پاس ایک باکس جو کہ بالکل جو ہے ایک سویٹس کا باکس ہے، جو کہ بالکل اوپن جو ہے ہمارے پاس اوپن ڈائریکشن میں ہے. جیسا کہ ہم لوگ جو ہے ایک سٹریٹ پیپر کے اوپر جو جب ہم لوگ اس کو پرنٹ کرتے ہیں، تو ہم لوگ اس کو جو ہے بالکل جو ہے اس طرح سے ہم لوگ اس کو ڈرا کرتے ہیں پرنٹ کے لیے. تو میں آپ لوگوں کو بتاؤں گا کہ کس طرح سے جو ہے آپ لوگ اس کے سائز وغیرہ کو کریٹ کر سکتے ہیں، اور کس طرح سے جو ہے ایک خوبصورت سا ڈیزائن سویٹس کے حوالے سے بنا سکتے ہیں. تو چلیے سٹارٹ کرتے ہیں. ایک نیو ڈیزائن کو بنانے کے لیے میرے پاس یہاں پر کچھ انگریڈینٹس ہیں. ان جو ہے چند انگریڈینٹس کو یوز کرتے ہوئے میں آپ لوگوں کے سامنے جو ہے ایک خوبصورت سا جو ہے آپ لوگوں کے سامنے ایک جو ہے سویٹس کا باکس ڈرا کروں گا. تو چلیے سٹارٹ کرتے ہیں. ان انگریڈینٹس کی جو ہے ڈاؤن لوڈ لنک میں آپ لوگوں کو جو ہے ویڈیو کے ڈسکرپشن میں پرووائڈ کر دوں گا. سو وہاں سے جا کے آپ لوگوں نے سمپلی اس کو جو ہے ڈاؤن لوڈ کر لینا ہے سی ڈی آر فائل میں، اور بالکل کورل ڈرا میں اوپن کر لینے کے بعد جو ہے میری ویڈیو کو دیکھ کے ایک جو ہے باکس کو ڈیزائن کرنے کا طریقہ سیکھ لینا ہے. تو چلیے سٹارٹ کرتے ہیں. سب سے پہلے کام ہوتا ہے ہمارا سائز کا، کہ ہم لوگ جو ہے کس سائز کا جو ہے باکس ڈرا کرنا چاہتے ہیں. میں یہاں پر جو ہے ایک ایگزامپل کے طور پر آپ لوگوں کے لیے جو ہے ایک سائز میں یہاں پہ لگاؤں گا. تو چلیے سمپلی یہاں سے میں نے ریکٹینگولر ٹول کی مدد سے ایک ریکٹینگولر کریٹ کر دی. سو ریکٹینگولر کو کریٹ کر لینے کے بعد میں یہاں پر جو ہے 6.5 اس کی وڈتھ رکھوں گا، اور 4.5 اس کی جو ہے میں ہائٹ رکھوں گا بالکل اس طرح سے. اس کے بعد ہم لوگوں نے کرنا کیا ہے، یہیں پر جو ہے ہم لوگ اس کو کنٹرول سی کنٹرول وی سے ڈپلیکیٹ کر دیتے ہیں، اور یہاں سے میں اس کی وڈتھ کر دوں گا 1.5. اوکے، دونوں کو میں نے یہاں پہ سلیکٹ کیا، اور سمپلی میں یہاں سے آر کا بٹن پریس کروں گا اپنے کی بورڈ سے، اور اس کو جو ہے یہاں سے پکڑ کے میں نے باہر کی جانب موو کر دیا، اور بالکل اسی کو میں نے یہاں پہ کنٹرول سی کنٹرول وی سے ڈپلیکیٹ کیا، اور اس لیئر کو ہم لوگوں نے شفٹ کے ساتھ سلیکٹ کیا اور ایل کا بٹن پریس کیا، تو یہ ہمارے پاس جو ہے اس سائڈ پر آ گئی. تو یہاں سے بھی ہم لوگوں نے اس کو باہر کی جانب موو کر دیا. اس کے بعد ہم لوگوں نے یہاں پہ کرنا کیا ہے، سمپلی ہم لوگ جو ہے اب جو ہماری جو ہے مین جو ہماری سینٹر والی ریکٹینگولر ہے، اس کو ہم لوگوں نے سمپلی یہاں پہ کنٹرول سی کنٹرول وی سے ہم لوگوں نے ڈپلیکیٹ کرنا ہے، اور یہاں سے جو ہے ہم لوگ اس کی ہائٹ کر دیں گے 1.5. اوکے، یہ ہمارے پاس جو ہے اس کی ہائٹ آ گئی. تو دونوں کو ہم لوگوں نے سلیکٹ کیا، ٹی کا بٹن پریس کیا تو اوپر چلا گیا، اور یہاں سے میں نے اس کو جو ہے باہر کی جانب نکال دیا. سو فائنلی یہاں تک جو ہے ہم لوگوں نے کر لیا. اس کے بعد ہم لوگوں نے سب کو سلیکٹ کر لینا ہے، اور جو ہے یہاں سے میں ان کو بلکہ یہاں پہ میں نے سب کو سلیکٹ کیا، اور یہاں سے میں اس کو کر دیا گروپ، اور گروپ کر لینے کے بعد
हम लोगों ने जो है कंट्रोल पकड़ के एक ऊपर की जानब हम लोगों ने डुप्लीकेट करना है, और डुप्लीकेट कर लेने के बाद हम लोगों ने यहाँ से इसके एंगल को चेंज कर देना है। तो ये जो है हमारे पास एक जो है बॉक्स का हमारे पास जो है यहाँ पर एक सिंपली साइज टेम्पलेट हमारे पास यहाँ पे बन गया है। उसके बाद हम लोगों ने यहाँ पे करना क्या है, सबको सिलेक्ट किया और यहाँ से हम लोगों ने कर देना है अनग्रुप ऑल। और अनग्रुप ऑल कर लेने के बाद हम लोगों ने जो है यहाँ पर, सबसे पहले मैं आप लोगों को समझा दूँ कि ये जो है हमारी साइड वाले एरियाज़ हैं जो हमारे कर्व होते हैं, और ये जो है हमारी एक जो है बॉटम साइड है, यानी कि हमारे जो है स्वीट्स के बॉक्स की जो बॉटम साइड होती है वो हमारी ये वाली साइड है, और हमारे जो है टॉप साइड वो हमारी ये वाली साइड है। तो हम लोगों ने टॉप साइड को जो है यहाँ पर कंट्रोल सी कंट्रोल वी से डुप्लीकेट कर लेना है, और डुप्लीकेट कर लेने के बाद यहाँ से हम लोग इसकी हाइट कर देंगे 0.5 इंच, यानी कि जो है आधी इंच की जो है हम लोग इसकी जो है फोल्डिंग वाली जो है साइड बनाएंगे। तो सिंपली इसको मैंने सेलेक्ट किया, बी का बटन मैंने यहाँ पे प्रेस किया तो ये नीचे आ गया। तो यहाँ से मैं इसको बाहर की जानब एडजस्ट कर देता हूँ। इस तरह मैंने यहाँ सबको सिलेक्ट किया, कंट्रोल जी से मैं इसको ग्रुप कर लिया। उसके बाद हम लोगों ने यहाँ पे करना क्या है, सिंपली हम लोगों ने जो है सबको सिलेक्ट किया, अनग्रुप ऑल किया, और अनग्रुप ऑल कर लेने के बाद मैंने यहाँ पे रेक्टेंगुलर को सिलेक्ट किया, और यहाँ से जो है हम लोग सिंपली F11 का बटन प्रेस करेंगे। और यहाँ पर टू कलर में आने के बाद यहाँ मैंने ब्लू कलर फिल कर दिया, और टू में आने के बाद मैंने यहाँ से जो है फिरोजी कलर सिलेक्ट किया। रेडियल शेप में मैं इसको यहाँ पे कर देता हूँ, सिंपली मैंने यहाँ पे ओके का बटन प्रेस कर दिया। अब जो है इसी को मैं बाकी सारों में बिल्कुल सेम वही प्रोसेस के साथ जो है मैंने सारों में जो है इनको एडजस्ट कर देना है। उसके बाद हम लोगों ने यहाँ पे क्या करना है, सिंपली जैसा कि यहाँ पर जो है मेरे पास यहाँ पर इंग्रेडिएंट्स में जो है मेरे पास एक शेप है, तो मैंने शेप को कंट्रोल पे जब से फ्रंट ऑफ पेज किया सेंटर किया, और यहाँ से जो है मैं इसके साइज़ को इंक्रीज़ करता हूँ। हम लोगों ने जो है एक ख़ूबसूरत सा डिज़ाइन यहाँ पर क्रिएट करना है, तो उन्हीं के हवाले से जो है डिज़ाइन को ख़ूबसूरत बनाने के हवाले से मैंने यहाँ पर जो है इंग्रेडिएंट्स में जो है ख़ूबसूरत ख़ूबसूरत से डिज़ाइन जो है मैंने यहाँ पर रखे हुए हैं। तो सिंपली हम लोग इन्हीं को एडजस्ट करेंगे। यहाँ पर मैं इसको छोटा कर लेता हूँ थोड़ा सा, यहाँ तक बेस्ट है हमारे पास। उसके बाद हम लोगों ने इसको सिंपली सिलेक्ट करना है, और अपने कीबोर्ड से हम लोगों ने F11 का बटन प्रेस करना है। फ्रॉम में जाने के बाद यहाँ हम लोगों ने अदर के बटन पर क्लिक कर देना है। मर्जेंटा कलर जो है वो हम लोगों ने 10% इसमें डाल दिया, और जो है येलो कलर वो हम लोग डाल देते हैं 50%। क्रिप्टन कलर को हम लोग बिल्कुल ज़ीरो करेंगे, और सिंपली ओके का बटन यहाँ पर प्रेस कर देंगे। और टू में जाने के बाद हम लोगों ने जो है यहाँ पे जस्ट 5% जो है हम लोगों ने इसमें येलो कलर डालना है, ओके का बटन प्रेस कर देना है, और रेडियल शेप को जो है मैं यहाँ पे कर दूंगा, और सिंपली ओके का बटन हम लोगों ने यहाँ पे प्रेस कर देना है। उसके बाद हम लोगों ने क्या करना है, इसको यहाँ पर हम लोगों ने राइट क्लिक करके डुप्लीकेट कर लेना है, और इसकी जो है आउटलाइन को हम लोग यहाँ पर थोड़ा सा थिक करेंगे। जैसा कि मैं यहाँ पर 5 है तो मैं इसको बल्कि यहाँ पर कर देता हूँ 8 पर, और 8 पर कर लेने के बाद मैंने इसकी येलो कलर की आउटलाइन क्रिएट कर दी। हमारे जो है नीचे वाली जो शेप है जिसकी आउटलाइन हम लोगों ने यहाँ पे रखी है वाइट कलर की, तो उसको हम लोग जो है कंट्रोल पे जब से पढ़ के फ्रंट ऑफ पेज कर देंगे। इस तरह से हम लोगों ने दोनों को सिलेक्ट किया, CE का बटन प्रेस किया तो ये बिल्कुल सेंटर में आ गए। नीचे वाली जो है येलो वाली आउटलाइन को मैं यहाँ पर थोड़ा सा थिक कर लेता हूँ, मैंने इसको यहाँ पर कर दिया 10 पर। उसके बाद सिंपली मैंने यहाँ पर करना क्या है, सिंपली मैंने ऊपर वाले को यहाँ पर डुप्लीकेट किया, और डुप्लीकेट कर लेने के बाद मैंने इसमें यहाँ से जो है कोई भी कलर मैं इसमें फिल नहीं करता, जस्ट मैंने इसकी जो है यहाँ पर ब्लैक कलर की आउटलाइन मैंने यहाँ पे क्रिएट की। सो क्रिएट कर लेने के बाद मैंने यहाँ पर जो है इसको ड्रॉप शेडो के टूल की मदद से मैं यहाँ पर इसकी जो है शेडो को क्रिएट करूँगा। सो यहाँ पर मैंने इसकी शेडो को जो है ड्रॉप कर दिया। सो शेडो को ड्रॉप कर लेने के बाद हम लोगों ने यहाँ से शेडो की जो है शेडो को हम लोगों ने यहाँ पे कर देना है आउटसाइड पर, और आउटसाइड पर कर लेने के बाद हम लोग जो है शेडो के फैलाव को यहाँ पे करेंगे 3 पॉइंट पे, और इंटर का बटन यहाँ पे हम लोग जो है सिंपली प्रेस कर देंगे।
तो यहाँ पर जो है हमारे सामने कुछ देर बाद ही जो है एक खूबसूरत सा जो है यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, जो शेडो थी जो जो कि हमारी काफ़ी जो है एरिया में फैली हुई थी, वो हम लोगों ने यहाँ पे जो है सिंपली स्किप कर ली है। उसके बाद हम लोगों ने जो है इसको बिल्कुल सेपरेट कर लेना है शेडो को। अब हम लोगों ने शेडो को कंट्रोल पेज अब से फ्रंट ऑफ पेज करना है। दोनों को हम लोगों ने यहाँ पे सिलेक्ट किया, सी ई का बटन प्रेस किया तो ये बिल्कुल सेंटर में आ गए। अब इसको हम लोगों ने यहाँ पे सिलेक्ट किया, कंट्रोल पेज डाउन से हम लोगों ने बैक ऑफ पेज कर दिया और यहाँ से हम लोग चले गए सिंपली इफ़ेक्ट्स में और यहाँ पर पावर क्लिप और प्लेस इनसाइड कंटेनर में आके हम लोगों ने जो है इसमें पावर क्लिप कर दिया। अब लोग इसी तरह से जो है हम लोग इफेक्ट्स में जाएंगे, पावर क्लिप में जाने के बाद एडिट कंटेंट करेंगे। इसको हम लोगों ने शेडो को सिंपली यहाँ पे सिलेक्ट किया, ट्रांसपेरेंसी टूल पे गए और हम लोगों ने यहाँ पे जो है यूनिफॉर्म को इसको जो है यहाँ पर 60 जो है पिक्सल पर हम लोगों ने यूनिफॉर्म कर दिया। बाहर आने के लिए सिंपली इफेक्ट्स में आए, पावर क्लिप में आने के बाद फिनिश एडिटिंग दिस लेवल पर हम लोगों ने सिंपली क्लिक कर दिया। इसी तरह से जो है हम लोगों ने यहाँ पर जो है हम लोग दोनों लेयर्स को सिंपली सिलेक्ट कर लेंगे और यहाँ से हम लोगों ने कर लेना है ग्रुप, और ग्रुप कर लेने के बाद सिंपली इफेक्ट में जाएंगे, पावर क्लिप में जाने के बाद प्लेस इनसाइड कंटेनर करके अपनी जो है ब्लू वाली शेप में हम लोगों ने बिल्कुल इस तरह से जो है इसको हम लोगों ने यहाँ पे कंटेनर कर देना है। इसी तरह से हम लोग पावर क्लिप में जाएंगे। पावर क्लिप में जाने के बाद यहाँ पर आप लोगों के सामने जो है खूबसूरत से डिज़ाइन जो है यहाँ पर हमारे सामने बन गया है। उसके बाद हम लोगों ने यहाँ पे करना क्या है, मेरे पास ये कुछ जो है कंट्रोल पे जब करता हूँ मेरे पास ये डिज़ाइन है, मैंने इसमें सिंपली यहाँ से फिरोज़ी कलर फिल किया और फिरोज़ी कलर फिल कर लेने के बाद हम लोगों ने जो है इसको थोड़े थोड़े फासले पर जो है राइट क्लिक से हम लोग डुप्लीकेट करेंगे। बिल्कुल इस तरह से मैंने इसको डुप्लीकेट कर दिया और ये जो है खूबसूरत से स्टाइल में जो है यहाँ पर बन रहा है हमारे पास। इसी तरह से नीचे की जाने मैंने जो है इन दोनों के सेंटर में यहाँ पर राइट क्लिक करके डुप्लीकेट किया और बिल्कुल इसी तरह से जो है मैं थोड़े थोड़े डिस्टेंस पर जो है मैं इसको यहाँ पर मैंने सिंपली इनको जो है डुप्लीकेट कर दिया। उसके बाद हम लोगों ने नीचे वाली लाइन को सिंपली सिलेक्ट करना है और यहाँ से हम लोग इसको कर लेते हैं ग्रुप, और ग्रुप कर लेने के बाद मैंने ऊपर भी जो है यही लाइन डुप्लीकेट कर दी और इसी लाइन अब जो है हम लोग अपनी जो सेंटर वाली लाइन है इसको सिंपली सिलेक्ट करते हैं और नीचे की जानेब यहाँ पर हम लोग डुप्लीकेट कर देंगे। डुप्लीकेट कर लेने के बाद मैंने यहाँ पर जो है अब सारी हम लोगों ने यहाँ से शेप्स को सिलेक्ट कर लिया और हम लोगों ने सिंपली पावर क्लिप कर दिया। पावर क्लिप में एडिट जाने के बाद हम लोगों ने जो है इन सारे ऊपर वाले स्टार्स को कंट्रोल पेज डाउन करके बैक ऑफ पेज कर दिया और हम लोग जो है यहाँ पर पावर क्लिप के बाहर आ गए। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि बहुत ही प्यारी सी खूबसूरत सी जो है हम लोगों ने यहाँ पे एक बैकग्राउंड जो है ड्रॉ कर ली है। उसके बाद हम लोगों ने यहाँ पे करना क्या है, सिंपली यहाँ पर जो है मेरे पास एक और शेप है, मैंने इसको कंट्रोल पेज अब से फ्रंट ऑफ पेज किया और यहाँ पे मैं इसको कर देता हूँ बिल्कुल पेज के सेंटर में। पेज के सेंटर में कर लेने के बाद मैंने इसको यहाँ पे सिलेक्ट किया, F11 का बटन मैंने प्रेस किया, फ्रॉम में जाने के बाद मैं यहाँ पर जो है सिंपली कलर में यहाँ पर रेड कलर जो है मैं फ्रॉम में मैं एडजस्ट कर दूंगा। यहाँ पर सिंपली मैं फ्रॉम में गया, यहाँ पर जो है मैंने रेड कलर चूज़ कर दिया और टू में जाने के बाद मैंने यहाँ पर जो है 40% मर्जेंटा कलर और 100% जो है मैंने येलो कलर मैंने इसमें फिल किया। ओके का बटन मैंने यहाँ पे प्रेस कर दिया, टाइप को जो है मैं इसको कर देता हूँ रेडियल और सिंपली ओके का बटन यहाँ पर हम लोगों ने प्रेस कर दिया और वाइट कलर की जो है मैं इसकी आउटलाइन यहाँ पर क्रिएट कर दूँगा राइट क्लिक से, और यहाँ पर हम लोगों ने डबल क्लिक किया और विड्थ जो है मैं इसकी यहाँ पे कर देता हूँ 2.5 पर। कॉर्नर्स गो लाइन कैप्स बिहाइंड फिल स्केल विद इमेज करके हम लोगों ने सिंपली ओके का बटन जो है यहाँ पे हम लोगों ने प्रेस कर देना है। और मैं यहाँ से अगर इसकी आउटलाइन को हम लोग थिक करना चाहते हैं तो यहाँ पर हम लोग डबल क्लिक करेंगे, ये हमारे पास 2.5 है तो मैं इसको सिंपली 5 कर देता हूँ
और बिल्कुल मैंने इसको सेंटर कर लिया। सो सेंटर कर लेने के बाद यहाँ पर जो है हमारे पास एक नेम है जो कि मैंने अपने पास से अपने जहन से जो है मैंने यहाँ पे रखा है, स्पाई बैकर्स। तो इस नेम को मैंने कंट्रोल पे जब से फ्रंट ऑफ पेज किया, उस शेप को सिलेक्ट किया, सी ई का बटन प्रेस किया, तो ये बिल्कुल सेंटर हो गए। और मैं इसको यहाँ पे जूम करके जो है अब हम लोग इसकी कलर कम्बिनेशन वगैरह को जो है हम लोग चेक करेंगे। जैसा कि स्पाई का जो कलर है मैं इसको यहाँ करता हूँ येलो, और मैं इसकी ब्लैक कलर की जो है आउटलाइन क्रिएट कर दूँगा। और यहाँ डबल क्लिक किया और यहाँ पर जो है विड्थ को मैं इसकी 1.5 पर थिक करता हूँ, बिल्कुल इस तरह से। और जो है इसको मैं यहाँ पे कर देता हूँ वाइट। और यहाँ पे हमारे पास जो है बैकर है, मैंने इसको यहाँ पर जो है वाइट कर दिया। और सिंपली मैं जो है इसकी आउटलाइन भी यहाँ पे क्रिएट कर देता हूँ, और मैं इसकी आउटलाइन को जो है यहाँ पे थोड़ा सा बारीक करता हूँ। ये जो है हमारे पास 1.5 की है, तो मैं इसको यहाँ पे 0.5 कर देता हूँ। तो यहाँ पर जो है आप लोग देख सकते हैं, आप लोग जो है यहाँ पर अपनी जिस कंपनी का भी आप लोग स्वीट बॉक्स बना रहे हैं उसका यहाँ पे नेम वगैरह, या आप लोग जो है सिंपली लोगो वगैरह भी जो है एडजस्ट कर सकते हैं। सो ओके नाजरी, यहाँ तक जो है हम लोगों ने सिंपली कर लिया। उसके बाद हम लोगों ने यहाँ पे क्या करना है, सिंपली यहाँ पर जो है मैं मेरे पास यहाँ पर एक जो है स्वीट्स की जो है डिश है, मैंने इसको यहाँ पे कंट्रोल पे जब से फ्रंट ऑफ पेज कर लिया। और यहाँ पर जो है मैं इसको सिंपली एडजस्ट करूँगा थोड़े फासले पर, और मैंने इसको इसके अंदर कर दिया पावर क्लिप। सो पावर क्लिप में जाने के बाद मैंने जो है यहाँ पर अपनी जो डिश है इसको मैंने इसके अंदर पावर क्लिप कर दिया। सो पावर क्लिप जाने के बाद इसको यहाँ से कंट्रोल पेज डाउन कर दिया, और यहाँ से जो है हम लोग सिंपली इसकी जो है सिंपली यहाँ पर हम लोग जो है एडजस्टमेंट कर सकते हैं। सो यहाँ तक जो है हमारे सामने बेस्ट है। उसके बाद हम लोगों ने यहाँ पे क्या करना है, सिंपली यहाँ पर जो है आप लोग कुछ भी नेम दे सकते हैं। जैसा कि मैंने यहाँ पे ऑर्डिनरी स्वीट्स का नेम मैंने यहाँ पे दिया है, तो मैं इसको सिंपली यहाँ पर ड्रैग करता हूँ, और कंट्रोल पेज अब से यहाँ हम लोग फ्रंट ऑफ पेज कर लेते हैं इसको। और फ्रंट ऑफ पेज कर लेने के बाद मैं इसको जो है थोड़ा सा आगे की जानब एडजस्ट करता हूँ। अलाइनमेंट वगैरह जो है हम लोग यहाँ पे इसकी ऑटोमेटिकली जो है अपने माउस की मदद से जो है हम लोग यहाँ पे ठीक कर लेंगे। और सिंपली मैंने इसमें यहाँ पे रेड कलर फिल कर दिया, और रेड कलर फिल कर लेने के बाद मैंने इसको नीचे की जानब डुप्लीकेट किया एक, और जो है मैंने इसमें यहाँ पे ब्लैक कलर फिल किया। और कंट्रोल पेज डाउन से हम लोग इसको बैक ऑफ पेज करेंगे, और यहाँ से जो है सिंपली हम लोग जो है इसमें जो है हम लोग थोड़ा सा स्पेस देंगे। और मैंने इसमें जो है यहाँ पे थोड़ा सा स्पेस दिया, जैसा कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं एक जो है 3D सा इफ़ेक्ट हमारे सामने यहाँ पर बन गया है। अब हम लोग जो है नीचे वाली शेप का जो है ग्रे कलर भी हम लोग यहाँ पर दे सकते हैं, जैसा कि मैंने यहाँ पर मैं इसको कर देता हूँ, मैंने इसको यहाँ पे 10% जो है ब्लैक कलर दिया। ग्रे कलर भी हम लोग यहाँ पे इस तरह से दे सकते हैं। और नीचे जो है मैं यहाँ पर टाइप करूँगा स्वीट बेकरी चार, तो ये हम लोगों ने यहाँ पर सिंपली मेरे पास पहले का लिखा हुआ है, मैंने इसको यहाँ पे कंट्रोल पे जब से फ्रंट ऑफ पेज किया, और सिंपली मैंने इसमें यहाँ से ब्लैक कलर फिल कर दिया। और यहाँ पर जो है मज़ीद खूबसूरती के लिए हमारे पास जो है यहाँ पर एक बेल है, तो हम लोग सिंपली इस बेल को यहाँ पर जो है हम लोग एडजस्ट करेंगे। सिंपली मैंने इसको यहाँ पर ड्रैग कर लिया। सो ड्रैग कर लेने के बाद हम लोग इसमें वाइट कलर नहीं बल्कि येलो कलर, सॉरी यहाँ पे जो है हम लोग इसमें जो है पैरेट कलर फिल करके देखते हैं। पैरेट कलर जो है वो हमारा यहाँ पर बेस्ट लग रहा है, तो हम लोगों ने सिंपली पैरेट कलर जो है इसमें एडजस्ट किया, और इसको भी जो है सिंपली अपनी रेक्टेंगुलर में हम लोगों ने पावर क्लिप कर दिया। सो ओके नाजरीन, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि एक जो है हम लोगों ने खूबसूरत सा जो है यहाँ पर हम लोगों ने ड्रॉ कर लिया है फ्रंट साइड हम लोगों ने इसकी। अब हम लोगों ने करना क्या है, हम लोग इसकी बैक साइड ड्रॉ करेंगे। तो बैक साइड आप लोग किस तरह से ड्रॉ करेंगे, बैक साइड पर जो है आप लोग कुछ भी लगा सकते हैं, जैसे कि मैंने इसी को यहाँ पर डुप्लीकेट कर लिया।
और डुप्लीकेट कर लेने के बाद हम लोगों ने जो है इसको यहाँ पे 180 डिग्री पर घुमा देना है, क्योंकि हमारा पैंदा जो है वो फोल्ड होकर नीचे की तरफ जब जाएगा तो ये हमारी जो है चीज़ हमें सीधी दिखाई देगी। उसके बाद हम लोगों ने दोनों को सिलेक्ट किया, सी ई का बटन हम लोगों ने यहाँ पे प्रेस कर दिया, यानी कि जब आप लोग अपने स्वीट बॉक्स के या किसी और बॉक्स के आप लोग जो है उसका पैंदा ड्रॉ करेंगे तो आप लोगों ने उसको जो है 180 डिग्री पर सिंपली रोटेट कर देना है। उसके बाद हम लोगों ने यहाँ पे करना क्या है, हम लोग जो है यहाँ पे एक साइड ड्रॉ करते हैं। साइड को मैंने यहाँ पे डुप्लीकेट कर लिया, मैं इसको यहाँ पे 90 डिग्री पर, बल्कि मैं सेंटर में मैंने क्लिक किया और यहाँ से जो है मैंने इसको सिंपली लैंडस्केप कर लिया। और यहाँ से मैं इसमें जो जो चीज़ें यूज़ करूँगा, जैसा कि मैं यहाँ पे कंपनी का लोगो या कुछ और आप लोग यहाँ पे जो है लगा सकते हैं, मैंने इसको जो है इसके सेंटर में लगा देना है। और यहाँ पे जो है ऑर्डिनरी स्वीट्स को हम लोग जो है सिंपली यहाँ पर डुप्लीकेट करते हैं। और मैंने इसको कंट्रोल पेज जब से फ्रंट ऑफ पेज किया और यहाँ पर जो है मैं इसको सिंपली एडजस्ट कर देता हूँ। थोड़ा सा मैंने इसके यहाँ पे साइज़ को छोटा कर देना है, जगह के हिसाब से मैंने यहाँ पर इसके साइज़ को जो है थोड़ा सा मैं यहाँ पे बड़ा कर लेता हूँ। और नीचे वाली जो हमारी जो ग्रे कलर की शेड है उसको हम लोग सिंपली सिलेक्ट करेंगे, और सिलेक्ट कर लेने के बाद हम लोगों ने इसको बिल्कुल जो है 100% सॉलिड ब्लैक कर देना है। और दूसरी जानिब जो है, बल्कि यहाँ पर जो है हम लोग इसके कलर को थोड़ा सा लाइट कर लेते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो है हम लोग इसमें ऑरेंज कलर जो है सिंपली फिल कर लेते हैं। और दूसरी तरफ हम लोगों ने जो है यहाँ पर मिठाई को मैं यहाँ पर एडजस्ट करूँगा, तो यहाँ पर मैं इसको डुप्लीकेट कर लिया, यहाँ से मैंने इसको कर लिया एक्सट्रैक्ट। और एक्सट्रैक्ट कर लेने के बाद जो है यहाँ पर हम लोगों ने सिंपली यहाँ से जो है मैंने मिठाई को जस्ट अपने लोग अपनी जो है स्वीट डिश को मैंने यहाँ पे उठाया, और यहाँ से जो है सिंपली मैं साइज़ को यहाँ पे छोटा कर देता हूँ। और एक साइड पर जो है मैंने बिल्कुल अपनी स्वीट डिश ऐड कर दी, और इसको जो है मैंने अपने नीचे वाले रेक्टेंगुलर में जो है सिंपली पावर क्लिप कर दिया। उसके बाद हम लोगों ने यहाँ पे करना क्या है, इसको हम लोगों ने सिंपली सिलेक्ट कर लेना है और कंट्रोल जी से हम लोगों ने इसको ग्रुप कर लेना है। और ग्रुप कर लेने के बाद आप लोगों ने सिंपली इसको जो है यहाँ पे 90 डिग्री पर घुमा देना है, और 90 डिग्री पर घुमा लेने के बाद यहाँ आप लोगों ने जो है इसको 270 डिग्री पर घुमाया, और बिल्कुल जो है इस तरह से हम लोगों ने इसको यहाँ पर एडजस्ट कर दिया। और दूसरी तरफ भी हम लोग बिल्कुल इसी तरह से जो है इसको डुप्लीकेट कर लेंगे। और यहाँ पर डुप्लीकेट कर लेने के बाद हम लोगों ने क्या करना है, सिंपली यहाँ पर जो है हम लोग अब इसको यहाँ पर जो है बिल्कुल 90 डिग्री पर घुमा देंगे। और 90 डिग्री पर घुमा लेने के बाद हम लोगों ने सिंपली दोनों को सिलेक्ट किया और बिल्कुल जो है एडजस्ट कर लिया। अब हम लोगों ने करना क्या है, इस वाली शेप को हम लोगों ने सिंपली यहाँ पर राइट क्लिक करना है, डुप्लीकेट किया और यहाँ पर हम लोगों ने इसको एडजस्ट कर देना है। और जो हमारी नीचे वाली जो हमारी शेप है उसको हम लोगों ने यहाँ पर डुप्लीकेट करना है और हम लोगों ने यहाँ पर जो है एडजस्ट कर देना है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि किस तरह से जो है हम लोगों ने ये एडजस्टमेंट की है। यहाँ पर इसी तरह से हम लोग जो है ये दो साइड्स यहाँ पर बनाएंगे, तो मैं बल्कि इसी को यहाँ पर डुप्लीकेट कर लेता हूँ जस्ट आप लोगों को समझाने के लिए। और यहाँ मैं इसका जो है साइज़ क्रिएट कर देता हूँ, बल्कि मैंने इसको यहाँ पे अनग्रुप ऑल किया और यहाँ पर मैंने इसको कर लिया एक्सट्रैक्ट। बिल्कुल जो है हम लोग इन चीज़ों को कंट्रोल जी करके ग्रुप करते हैं, कंट्रोल पे जब से फ्रंट ऑफ पेज करेंगे और जो है बिल्कुल हम लोग जो है इसी तरह से जो है इसके सेंटर में इसको एडजस्ट कर देंगे। सो हम लोगों ने करना क्या है, यहाँ पर हम लोगों ने सिंपली ये साइड हम लोगों ने यहाँ पे क्रिएट कर ली, इसको अब हम लोगों ने सिंपली यहाँ पर जो है 180 डिग्री पर घुमा देना है। और इसको यहाँ पर मैं डुप्लीकेट करता हूँ कंट्रोल सी कंट्रोल वी से, और ऊपर जो है मैं बिल्कुल जो है एडजस्ट कर देता हूँ। अब हम लोगों ने ये वाली जो शेप है वो हम लोगों ने बिल्कुल जो है सीधी रखनी है, यानी कि हमारी जो है बिल्कुल 0 डिग्री पर जो है ऊपर वाली शेप यहाँ पर हमारे पास आनी चाहिए। सो फाइनली फ्रेंड, जैसा कि
आप लोगों ने यहाँ पे देखा कि हम लोगों ने किस तरह से जो है बहुत ही प्यारा सा खूबसूरत सा जो है एक स्वीट्स का बॉक्स कोरल ड्रा पर ड्रॉ करने का तरीका सीखा है। तो नाज़रीन, अगर आप लोगों को मेरी आज की वीडियो पसंद आई हो तो नीचे लाइक का बटन ज़रूर दबाइएगा, और अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे यूट्यूब चैनल अनस कंप्यूटर एंड ग्राफिक्स को यूट्यूब के ऊपर सब्सक्राइब नहीं किया तो इसी वीडियो के नीचे रेड कलर के सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और सब्सक्राइब करने के फ़ौरन बाद बेल आइकॉन के बटन को प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि बेल आइकॉन के बटन को प्रेस करने का फ़ायदा यह होता है कि आप लोगों तक हमारी हर न्यू आने वाली वीडियो की लेटेस्ट अपडेट नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहें। ओके नाज़रीन, आज की वीडियो के लिए सिर्फ इतना ही, इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम, पाकिस्तान जिंदाबाद।